एक हरे पंखों वाला छोटा तोता था जिसका नाम था टोपी। वह एक बड़े जंगल में रहता था जहाँ हर पेड़ पर मीठे मीठे फल लगे रहते थे। लेकिन टोपी को हमेशा कुछ नया करने का शौक था। एक दिन उसने सोचा, अगर मैं इंसानों की तरह अपना घर खुद बना लूं तो। वह उड़ता उड़ता रेत के रेगिस्तान तक पहुंचा। वहां न तो पेड़ थे न पानी। फिर भी उसने ठान लिया कि यही कुछ नया करेगा। उसने दूर के पहाड़ों से बर्फ के टुकड़े लाकर एक बर्फ का घर बना लिया। सूरज की गर्मी में बर्फ पिघलने लगी, लेकिन टोपी रोज उठकर नई बर्फ लाता और अपने घर को फिर से जोड़ देता। धीरे धीरे सभी पक्षी उसकी मेहनत देखकर दंग रह गए। उन्होंने सीखा कि